लंग्स यानी फेफड़े आपके शरीर में एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। ये आपके शरीर से विषैली गैसें यानी कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं और आपके लिए जो अच्छी गैस है, अच्छी वायु है यानी ऑक्सीजन, उसे आपके शरीर में अंदर डालते हैं, जिससे ये ऑक्सीजन आपके शरीर के प्रत्येक अवयव तक पहुंच पाती है। आपके शरीर में लाइफ एक्टिविटी पॉसिबल हो पाती है। आपके लंग्स में एक थैलीनुमा स्ट्रक्चर होता है जिसे एल्विलॉय कहते हैं। वहाँ पर ये एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है। अगर वो स्ट्रक्चर, वो एल्विलॉय अगर खराब हो जाए, किसी वजह से डैमेज हो जाए, तो आपको लंग्स में बहुत बड़ी बीमारियां हो सकती हैं, जैसे सीओपीडी, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर एंड अस्थमा। और आगे चल के ये दिक्कतें आपको टीबी भी बना सकती हैं। लेकिन आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कुडोज आयुर्वेदा हेल्थ सेंटर में इन सभी बीमारियों का इलाज संभव है। अब आपको अस्थमा की बार बार होने वाली खांसी से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको टीबी की शंका से गुजरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप कुडोज आयुर्वेदा हेल्थ सेंटर का आयुर्वेदिक इलाज पाकर अपनी इस समस्याओं से हमेशा के लिए निजात पा सकते हैं। आप अब इस पॉल्यूशन से, इस गलत जीवन शैली से बच सकते हैं। जय हिंद, जय आयुर्वेदा।